नंबर 1, छिपकली की कुछ प्रजातियां बिना किसी नर के ही बच्चे पैदा कर सकती हैं। नंबर 2, हाथी 3 मील दूर से पानी की गंध का पता लगा सकते हैं। सोचने वाली बात है ना। नंबर 3, कॉकरोच बिना सिर के कई हफ्तों तक जीवित रह सकते हैं। नंबर 4, मगरमच्छ अपने मुंह में पत्थर निगल लेते हैं ताकि वो पानी में और गहराई तक जा सकें। नंबर 5, सांप अपनी त्वचा स्किन हर साल कम से कम 3 बार बदलते हैं। हर एक सब्सक्राइबर हमारे लिए एक उम्मीद की किरण है। हमें आपके साथ की जरूरत है। ऐसे मजेदार जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।